रोम रोम भाइयों, मैं आपको कराऊंगी टेलर बर्ड का होम टूर। तो मैं अभी यहाँ पर पीछे धान लगाने आई हूँ और मुझे दादी ने बोला था कि वहाँ पर साग पे टेलर बर्ड का घर है। टेलर बर्ड को गुजराती में दर्जीड़ो कहते हैं और कोंकणी में उसे पान सिवे कहते हैं और हिंदी में मुझे पता नहीं क्या कहते हैं। टेलर बर्ड ना अपना घर टेलर की तरह सिलता है पत्तों को और उसमें अपना घर बनाता है, तो इसीलिए उसे टेलर बर्ड कहा जाता है। तो गाइस ये रही बीच में नदी है और यहाँ पर टेलर बर्ड का घर है। सो चलिए मैं आपको कराती हूँ टेलर बर्ड का होम टूर। तो गाइस अभी जस्ट यहाँ से टेलर बर्ड उड़ के गया है और मैं जाके देखती हूँ इसमें कितने बच्चे हैं। तो गाइस इस टेलर बर्ड के घर में बच्चे नहीं अंडे हैं सिर्फ। सो मैं आप लोगों को दिखाती हूँ टेलर बर्ड के अंडे, साथ साथ आपको टेलर बर्ड का होम टूर कराती हूँ। यहाँ पर पीछे है, ये रहा यहाँ पर है, यहाँ पर नीचे से सिला हुआ है। गाइस कुछ इस तरह का इसका घर है और इसमें सिर्फ 2 ही अंडे हैं। अब छोड़ते हैं वरना पंछी नाराज़ हो जाएगी। सो चलते हैं, हमारा टेलर बर्ड का होम टूर यहीं पर ही एंड करते हैं। तो गाइस आपको टेलर बर्ड का होम टूर कैसा लगा सो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना और ऐसे ही मुझे सपोर्ट करते रहना और मुझे कैसी वीडियोस बनानी चाहिए उसके लिए भी कमेंट करके मुझे आइडियाज़ देना। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय।